नमस्कार दोस्तों। आज हम मेरे पास एक पंखा आया है, क्रॉम्पटन का पंखा। ये देख लीजिए, क्रॉम्पटन का पंखा है। जिसमें क्या प्रॉब्लम है हम बताएंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। चेक करके दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए दोस्तों, हमारा पंखा खट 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 कर रहा है। और बराबर से चल नहीं रहा है। इसको हम खोल के दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है और बना के भी दिखाएंगे। बने रहिए वीडियो में। अगर यूट्यूब से देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, फेसबुक इंस्टाग्राम से देखिए तो फॉलो कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों, हमारा शाफ्टिंग कटा हुआ है। ये शाफ्टिंग हम नया डालेंगे नहीं, रिपेयर करके दिखाएंगे कैसे रिपेयर होता है। बने रहिए वीडियो में। पहले नंबर ये कूलर लेते हैं, इससे अपना एक बैटरी निकाल लेते हैं। ये बैटरी निकाल लिया है मैंने। इसको अब हम छीनी हथौड़ी की मदद से पंच करेंगे थोड़ा। ये मेरा पंचिंग हो गया है। अब ये बैरिंग हम पहले इसमें ठोक लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा रेडी हो चुका है पंखा लगभग में। अभी हम इसको चेक करके दिखाते हैं कितना मस्त बिना आवाज किए चल रहा है। देख लीजिए दोस्तों, अभी आवाज नहीं कर रहा है, बिल्कुल आवाज नहीं कर रहा है, एकदम टकाटक चल रहा है और स्पीड में चल रहा है।